हमें डकार क्यों आते हैं और ट्रैक्टर का साइलेंसर हमेशा आगे ही क्यों होता है और दवाइयों के बीच में ये लाइन क्यों बनी होती है, जानेंगे आज की इस वीडियो में। बस बने रहना वीडियो के एंड तक। नंबर 1, दवाइयों के बीच में ये लाइन ज्यादातर हाई पावर टेबलेट में देखने को मिलती है। जैसे कोई दवाई 1000 mg की हो और आपको 500 mg लेनी हो तो उसे आप बीच से तोड़कर ले सके, इसलिए दवाइयों के बीच में ये लाइन बनी होती है। नंबर 2, ट्रैक्टर का साइलेंसर हमेशा आगे ही इसलिए होता है क्योंकि ट्रैक्टर एक एग्रीकल्चर में यूज होने वाली गाड़ी है। अगर इसका साइलेंसर पीछे या फिर नीचे लगा दे तो इसमें पत्थर और मिट्टी जाने की संभावना बढ़ जाती है, इसकी वजह से इंजन जल्दी खराब हो सकता है। नंबर 3, हमें डकार इसलिए आते हैं क्योंकि जब हम खाना खाते हैं तो हमें अपना मुंह बार बार खोलना पड़ता है। मुंह को बार बार खोलने से हमारे अंदर काफी हवा इकट्ठा हो जाती है और खाना खा लेने के बाद ये हवा डकार के रूप में बाहर निकलती है।